अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे मैं आप लोगों के साथ गल्फ़ कंट्रीज़ के ट्रक ड्राइवर्स की लाइफ के हवाले से वीडियोस बना के शेयर करता रहता हूं। दोस्तों, आज भी एक ऐसी ही वीडियो आप लोगों के साथ लेके आया हूं। ये मेरे पीछे गाड़ी खड़ी है, दुबई नंबर्स की गाड़ी है और इस पे ड्राइवर जो हैं यमन के हैं। ये मेरे भाई जो ड्राइवर हैं यमन से इनका ताल्लुक़ है और ये अरबी ज़ुबान बोलेंगे, इनकी अरबी लैंग्वेज है। तो मुझे भी अरबी आती नहीं है, थोड़ी बहुत आती है। तो जितनी भी अरबी मुझे आएगी मैं इनके साथ गपशप करूंगा और आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो चलें दोस्तों, चलते हैं भाई के साथ गपशप करते हैं। दोस्तों, ये भाई की गाड़ी है। इसको 12 टन हम लोग बोलते हैं। यहाँ पे 12 टन की गाड़ी है ये। दोस्तों, ये देखें, ट्यूब्स के ऊपर गाड़ी है। बलून भी कहते हैं इसको, ट्यूब्स पे। ये पीछे मेरी गाड़ी खड़ी है। दोस्तों, मैं रास्ते में जा रहा था तो मैंने यहाँ पे बाइक को खड़े हुए देखा और ब्रेक मारी और मैंने वीडियो बनाने का पूछा तो इन्होंने बोला ठीक है, कोई बात नहीं। दोस्तों, ये देखें, ये गाड़ी है। जी तो दोस्तों, मैं बाइक की गाड़ी में आ गया हूं और इनसे अरबी में कुछ जो थोड़ी बहुत मुझे आती है इनसे पूछेंगे और गपशप करेंगे। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालक? वल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तमाम, कुल शई तमाम अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। शेख विन बिलाद इंत? أنا من يمن. من يمن. من إب سيتي إب. نعم سيتي إب. صديق وين يجي الحين انت؟ أنا يجي من دبي، من دبي. بعدين يصير صنعاء، بعدين يرجع من صنعاء إلى دبي. الحين رو صنعاء يمن. نعم يمن، صنعاء يمن. نعم. بعدين رجع دبي. بعدين رجع دبي إن شاء الله. هذا صديق كم يوم يجي واحد تريب؟ واحد تريب تقريبا 15 يوم، تقريبا 15 يوم 16 يوم، هذا شكل يعني تقريبا. هذا شكل. ليش الطريق داخل طريق يمن في واجد مشكلة، في جبل، في ماونت، هذا شكل. نعم. بعدين صديق هذا يمكن واحد شهر كم يجي تريب؟ واحد يجي ولا اثنين؟ لا تقريبا هو ممكن اثنين، 15 يجي اثنين يعني اثنين تريب، يعني في فائدة الحمد لله الحمد لله. هذا بعد كم يجي فائدة؟ في فائدة تقريبا يجي 15,000 تقريبا 15,000 درهم، يعني في السعودي 15,000 سعودي سمسم يعني. 15,000 سعودي؟ سعودي. عماني كم يجي؟ عماني تقريبا كم يجي انا ما اعرف، في تقريبا يعني تقريبا كم 1500 1500 1500 عماني. شيخ الحين ايش في حمولة داخل سيارة؟ الحين حمولة مال نفرات، كبرة مبرة، يعني شوية سامان، اكل مال بتشا، كله واحد طرد هذا شكل يعني. يعني ما في واحد لك كل واحد لك هذا ما في واحد تاجر يعني ما في هذا. نفرات كله يجيب سامان شوي، سامان انا اوديه هناك يمن. بعد صديق هذا اسوي خبر، هذا سيارة مال انت ولا ارباب؟ لا هذا سيارة مال ارباب، حمود الدبيلي. انا سيارة ثانية ابيض كلر، سيم موديل، سيم everything سيم، بس هذا ثاني وايت كلر. نعم. يعني الحين انت يشتري السيارة مشان ايوه انت؟ انا واحد سيارة وواحد سيارة مال ارباب، وواحد سيارة يصير من اليمن. نعم. وبعدين واحد سيارة حمل، بعدين يرجع هذا شكل. هذا مبروك. أيوة. الحين انت الحمد لله يجي شيخ. الحمد لله جزاك الله خير. جزاك الله. ارباب. بعدين هذا صديق خبر، هذا سيارة يمكن كم قيمة هذا سيارة؟ هذا قيمة تقريبا 15,000 عماني، تقريبا 1000
150 درهمز 1000 درهمز. نعم يعني نعم. سمسم هذا شكل. نعم. إيه. جزاك الله خير. اوكي صديق شكرا. My name is حازم. ان شاء الله you will see you the شو اسمه انت؟ حازم. حازم. ان شاء الله حازم. يمن. يمن نعم. ان شاء اوكي الله. शुक्रान सदीक जज़ाक शुक्रान. अल्लाह खैर. सलाम अस्सलाम वालेकुम. सलाम वालेकुम. दोस्तों ये थी मेरी वीडियो। अरबी मुझे मुकम्मल नहीं आती है, लेकिन फिर भी कुछ भाई के साथ गपशप की है। तो इन्होंने बताया है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये 12 टन की गाड़ी है, इनकी मतलब इनकम अच्छी हो जाती है। अगर ओमानी रियाल में करें तो 1500 ओमानी रियाल मंथली इनको बच जाता है। और इमाराती दरहम का इन्होंने बताया है कि 15,000 इमाराती दरहम कुछ ऐसा बचत हो जाती है। दोस्तों अगर इस हवाले से आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको वाकई अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट किसी ऐसी अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।